बोल रहा है डोंट टॉक। क्यों बात नहीं करेगा मुझसे? चुप। करना बात यार। देखो क्यों क्या हुआ है तुझे? गुस्सा ले। अच्छा गुस्सा आ रही तुझे? चला जा, बादाम देता हूँ खाने के लिए। अरे चुप। उसको तो कहा नहीं। अच्छा पार्टी पे जाना है इसलिए डोंट टॉक बोल रहा था। वहां जाके कैसे बात करेगा?